मेरा नाम जी तलजिंदर सिंह गिल है और मैं ट्रक चलाते हैं और आज हम राहुल जी के साथ ड्राइव करेंगे। What a difference to the Indian truck, हाँ? हिंदुस्तान में जो ट्रक है उसको ड्राइवर की कंफर्ट से कुछ लेना देना नहीं। कितना कमाते हो? इंडिया के हिसाब से तो बहुत बन जाता है जी। रेट के हिसाब से अगर ड्राइवरी भी करते 4-5 लाख रुपए बन जाता है। 8-10 हज़ार डॉलर इजीली बंदा यहाँ पे अपना ट्रक वाला 10 हज़ार डॉलर 8 लाख रुपए हो गए। 8 लाख रुपए महीने के? महीने कि यहाँ पे एक खुद ट्रक चला के अच्छा फैमिली का सर्वाइव कर सकता है। वहाँ का ट्रक ड्राइवर को फैमिली का सर्वाइव करना भी मुश्किल है। लोगों ने जिता दिया इन लोगों को। लास्ट में आके महंगाई इतनी बढ़ गई, लोग रोटी के लिए तरसने लगे। अभी उनको वो समझ आ चुका है, असली धर्म भी बंदा तो वो है जो लोगों की सेवा करता है।